I am sure you all are staying safe and taking all precautions against this pandemic COVID-19. Nargis, Benod, sabhi log aa rahe hain. I am inspired and humbled by the opportunity I have been given to share few of my ideas on the issue legacy of education at the rate fallacies in independent India. First of all, let me extend my heartfelt thanks to every person behind this initiative, with a special mention to Dr. Somu Singh and Dr. Gaurav Singh. Friends, you have already experienced some very good lectures delivered by a very good friend of mine, Professor Kaushal Kishore ji, Dr. Patanjali Mishra ji, Dr. Neeti Datta ji, Dr. Gaurav Singh ji, and I am sure you are going to listen many more lectures after my lecture. In the morning today, I had interaction with Dr. Somu Singh, and Dr. Somu ji said that since you have chosen such a topic which is not very relevant for B.Ed. students, so probably they will be appearing less in number. So I just want to say, आपने सबने पैरासीटामोल सुना होगा, पैरासीटामोल. तो मैंने पैरासीटामोल कॉमन नाम है, मैंने पैरासीटामोल लिखने की बजाय एसीटामिनोफेन लिख दिया है. इशू ये बीएड का ही है, इशू ये एमएड का ही है. थोड़ा सा कान को घुमा करके पकड़ा है मैंने. टुडे आई एम इन रियल फिक्स बिकॉज आई हैव बीन रिक्वेस्टेड बाय अ गुड नंबर ऑफ फ्रेंड्स from southern part of India to deliberate my issue, my topic in English, especially, and yes, and good number of requests I have received from northern part of India, Hindi belt of India, to speak in Hindi. So what I am thinking is Hindi, and I had a discussion with Somuji, Dr. Somu Singh ji. So what I am thinking is English may be a good option. Friends, today's topic which I have chosen is something that everybody is worried about, everybody is concerned about, everybody is thinking about. Therefore, it is very difficult to be original in such kind of topic. However, what I personally feel is that important things must be repeated. It must be repeated time and again. Repetition is very important. You all are aware that we come from a tradition of repetition, where we repeat the same Sanskrit sloka every morning and every evening, year after year, day after day. Such repetition allows a fractional distillation in our mind. Such distillation makes you pure and purer till you reach perfection. Not only perfection, but the ultimate highest of perfection. Therefore, I personally feel is important things must be repeated, and I am going to repeat many of the issues which you are already aware of. With this background, I wish to share few words on this issue, of which much is known to you, much is a common knowledge today. Still, when I am going to say, I am keeping in mind as a context the Doha from Sundar Kand of Ramcharitmanas, which says, सचिव बैद गुरु तीन जौ प्रिय बोलें भयास राज धर्म तन तीन कर हो ही बेगहि नाश. दिस इज अ दोहा फ्रॉम सुंदरकांड, विच मीन्स सचिव बैद और गुरु, मंत्री डॉक्टर और टीचर, ये लोग किसी भी लालच से, किसी भी आस के चलते, किसी भी तरह के इनाम के चलते, अगर ये कुछ ऐसी बात कहते हैं जो शासन को अच्छी लगती है, राजा को अच्छी लगती है, तो उस प्रदेश में, उस देश में राज का, धर्म का और तन का, तीनों का नाश होना तय है.
So with this doha in mind, I will be beginning my issue. Friends, whenever I speak, I try to help the listeners to see the issue in its right perspective. Few days back, I was reading a book where I was going through some content through which I inferred that selective perception is very dangerous. So thinking in right perspective is very important. Friends, every one of you must be fully conscious of the context in which you are living, you are working, you are studying. Amita madam ko namaste karta hu main. Our culture is of more than 5000 years old, which is very rich and variegated. And education, with its knowledge, with its acquisition and diffusion of knowledge, had been the strength behind this culture. It has contributed to and enriched the sciences, arts, philosophy, religion, socio-political thought, and many more aspects. But during last few centuries, we had become contracted, had lost our freedom, and have been under continuous foreign subjection. When in the morning I was discussing with Dr. Somu Singh, I reminded one quotation which I read in one book of Swami Ramananganathan, where I am reading this particular statement, where Sir Julian Huxley, जिन्होंने एक रिप्लाई लिखा था किताब द मैसेज ऑफ द उपनिषद का फॉरवर्ड लिखने के लिए, किताब इन्होंने एक कमेंट, एक चिट्ठी पर एक कमेंट लिखा था इन्होंने, जिसमें इन्होंने कहा द स्वामी गिव्स अ स्प्लेंडिड डेफिनेशन ऑफ व्हाट एजुकेशन ऑट टू बी एंड समटाइम्स इज, बट माय विजिट्स टू इंडिया शोड मी दैट द एम ऑफ ए लार्जर नंबर ऑफ इंडियन अंडर ग्रेजुएट्स वॉज not to enjoy an education of this sort, but to pass examinations and obtain a degree which was useful in getting jobs. This is written by Julian Huxley. Unfortunately, our National Education Policy 1986 talks about delinking degrees from the jobs, but still we are somehow narrowing down the aim of education. However, unfortunately, we could not explore any indigenous model of education till date, and up to a great extent carrying the shadow of Macaulay in one form or another. With this background, I have few worries to share today with my young friends. And I have few mistakes to share with my young friends, which we have made intentionally or unintentionally as an independent India. To be very frank, I don't have any master plan ready in my hand. But as a way out, I'm sure that आई एम सॉरी, बहुत सारी फ्रेंड रिक्वेस्ट आ रही हैं, मेरा कोटा फुल हो चुका है तो मैं इसको बाद में हैंडल करूँगा. बट आई एम श्योर वी ऑल टूगेदर कैन एक्सप्लोर समथिंग कंस्ट्रक्टिव इन डेज टू कम. फ्यू डेज बैक आई वॉज लिसनिंग प्रोफेसर रामाचंद्रन, वेयर ही टोल्ड मी समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग. Quoting some of his memories, where he said that once Professor Daulat Singh Kothari was asked, "Sir, if you were given chance to revisit the name of your report submitted to you, submitted by you, what would be your comment on this?" D.S. Kothari said that I will be
renaming my report as education, instead of education for national development, I will be renaming as education for character development, which is missing so far as independent India is concerned. Unfortunately, we are teaching values. If you go to the NCERT curriculum, if you go to different boards, syllabus, curriculum, we see that we are teaching values. While everybody understands and everybody knows that value is something which is a matter of inculcation, which is a matter of imitation, but we are teaching values. I'm also reminding one very good paragraph from Mudaliar's report, where Mudaliar Saab is writing that a democracy of people who can think confusedly can neither make progress nor even maintain itself, because it will always be open to the risk of being misled by demagogues. A democratic citizen should have the understanding and the intellectual integrity to shift truth from falsehood, facts from propaganda, and to reject the dangerous appeal of fanaticism. Just a minute, mera mobile thoda sa. And prejudice. A student must develop a kind of scientific attitude to think rationally, where they should not reject old because it is old and should not accept new because it is new. Rather, dispassionately, they can use their rational mind, they can use their scientific temper, they can use their reasoning mind. In this sequence, I am also having one paragraph from Kothari Commission's report, which I would like to read. The naive belief that all education is necessarily good, both for the individual and for society, and it will necessarily lead to progress, can be as harmful as it is misplaced. Quantitatively, education can be organized to promote social justice or to replace it. History shows numerous instances where small social groups and elites have used education as a prerogative of their rule and as a tool for maintaining their hegemony and perpetuating the values upon which it has rested. On the other hand, there are cases in which a social and cultural revolution has been brought about in a system where equality of educational opportunity is provided and education is deliberately used to develop more and more potential talent and to harness it to the solution of national problems. The same is even more true of the quality of education. जब मैं मुदालियर कमीशन की इस रिपोर्ट को पढ़ता हूँ कि डेमोक्रेसी विच पीपल हु कैन थिंक कन्फ्यूजली कैन नाइदर मेक प्रोग्रेस नॉर इवन मेंटेन इटसेल्फ बिकॉज इट विल ऑलवेज बी ओपन टू द रिस्क ऑफ बीइंग मिसलेड बाय डेमोगॉग, मुझे 1952 की ये सबमिट रिपोर्ट है, 1952 में सबमिट की गई थी ये रिपोर्ट, जहाँ पर मुदालियर जी ने यह अप्रिहेंशन दिया था कि अगर कोई डेमोक्रेसी कन्फ्यूज है सोचने में तो ना तो उस प्रोग्रेस को मेंटेन कर पाएगी ना प्रोग्रेस को क्रिएट कर पाएगी. मुझे ये बात आज भी 2020 में भी बहुत समीचीन जान पड़ती है. कोठारी कमीशन का जो ये पैराग्राफ मैंने आपको पढ़कर सुनाया, इसमें आप देख सकते हैं कि एजुकेशन को वो दोनों तरह से हम यूज कर सकते हैं. सारी एजुकेशन अच्छी होगी इस बात की कोई गारंटी नहीं है. बहुत सारी तरह की एजुकेशन है जो डिस्ट्रक्टिव भी है और जो अपने इंटरेस्ट के लिए भी यूज की जा सकती है. आई वॉज गोइंग थ्रू वन बुक ऑफ स्वामी रंगनाथन, वेयर ही हैज कोटेड
one statement from one American critic. That statement was based on what is education? What is education? So Swami Ranganathan has said, education is something, that mysterious process whereby information passes from the note of professor to the notebook of a student by using a pen without using the mind of either. Unfortunately, आज अगर हम ये देखें तो बहुत सारे जगहों पर, बहुत सारे केसेस में ये बात सही, ये डेफिनेशन सही नज़र आती है. मैं अक्सर अपनी क्लास में एक चुटकुला सुनाया करता हूँ. वो चुटकुला मैं आपको सुनाता हूँ. दो बहरे एक बार आपस में बात कर रहे होते हैं. पहला बहरा दूसरे बहरे से कहता है, क्यों भैया बाजार जा रहे हो? तो दूसरा वाला कहता है, नहीं नहीं मैं बाजार जा रहा. तो पहला वाला कहता है, ओह अच्छा मुझे लगा बाजार जा रहे हो. इस चुटकुले से मैं यही बताने की कोशिश करता हूँ कि कहीं ना कहीं भारतीय इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैं भारत में बैठा हूँ, नहीं तो पूरी दुनिया का यही हाल है. कहीं ना कहीं क्लासरूम में खड़े होने के बाद हम इन दो बहरों की तरह व्यवहार करते हैं. बहुत सारे मैं देख रहा हूँ, बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझे ज्वाइन कर चुके हैं, वो जानते हैं कि हर बार हर बैच में मैं ये चुटकुला सुनाया करता था. तो कहीं ना कहीं दो बहरों जैसी हालत हो रही है हमारी. मुझे याद है डॉक्टर कृष्ण, प्रोफेसर कृष्ण कुमार का एक स्टेटमेंट था जिसमें उन्होंने कहा था कि स्टेट ऑफ द नेशन वुड हैव बीन डिफरेंट इफ प्राइमरी एजुकेशन वुड हैव बीन एक्सेस्ड बाय यंग चिल्ड्रन ऑफ इंडिया अक्रॉस द कंट्री सिंस इंडिपेंडेंस. हमारी हालात बहुत अलग होते आज अगर हमारे बच्चे 1947 से सिंस इंडिपेंडेंस we could have accessed the true kind of quality primary education. Professor Krishna Kumar ji ki jab ye statement mujhe yaad aata hai to mujhe bar bar ek afsos sa hota hai ki whenever constitution was being framed, education was kept under justiciable right, clause 23, but a subcommittee was formulated on this issue by having M. Ratna Swami, A.K. Iyer and Govind Ballabh Pant. This was a subcommittee having these three members. In teen logon ne aapas mein discussion kiya, debate kiya, bahut sara argument hua. Mere shabd shayad inappropriate ho sakte hain, lekin kul milakar ke is committee ka jo labbo lubab aaya, is committee ka jo saar aaya, wo saar जो था उसको मैं मैकॉले की जो छाया है हमारे ऊपर उस छाया से अलग नहीं मानूंगा. उसका परिणाम ये हुआ, व्हेन एजुकेशन वाज केप्ट अंडर जस्टिशिएबल राइट इट इज शिफ्टेड टू नॉन जस्टिशिएबल राइट, जो कि बाद में जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना, हमको सबको पता है ये बात, पार्ट 4 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन और आर्टिकल 45 क्लास 23 जो कि जस्टिशिएबल राइट था. यानी इसका मतलब क्या है, इम्प्लीकेशन क्या है? इसका इम्प्लीकेशन ये है जो कृष्ण कुमार जी कह रहे हैं कि अगर प्राइमरी एजुकेशन हमने आज़ादी के समय से क्वालिटी प्राइमरी एजुकेशन दी होती तो आज हमारा जो भारतीय परिप्रेक्ष्य है, भारतीय परिदृश्य है, शिक्षा जगत का परिदृश्य है, उसकी सिचुएशन कुछ और होती, उसकी परिस्थिति कुछ और होती. तो मैं ये कहता हूँ अगर डिलीशन नहीं हुआ होता क्लॉज 23 का. अच्छा, इसी बात में ये रह गई बताना कि ये जो तीन मेंबर आए जिन्होंने डिस्कशन किया, डिबेट किया, आर्ग्यूमेंट किया, और ये लेकर के आए आर्ग्यूमेंट क्या लेकर के आए कि भारत अभी नया नया आज़ादी प्राप्त हुआ देश है, भारत के राज्यों के पास इतनी सुविधाएं, रिसोर्सेज. तो कुल मिला के रिसोर्स क्रंच का जो भी था, रिसोर्स क्रंच का एक बहाना दे करके इसको, मैं बहाना शब्द गलत यूज़ कर रहा हूँ थोड़ा, इसको शिफ्ट कर दिया नॉन जस्टिशियबल राइट्स में, जो कि आर्टिकल 45 बना. अब आर्टिकल 45 अगर आप उसे उठा करके देखें, ये शिफ्टिंग जो हुई थी ये बहुत आसान नहीं थी. ये अगेंस्ट दी एक मास ओपिनियन थी, बहुत सारे लोग इसके विरोध में थे. चूंकि ये शिफ्टिंग हुई थी और ये मास की ओपिनियन के अगेंस्ट जा रही थी, इसीलिए आर्टिकल 45
if I am not wrong, became the only article of Indian Constitution which was given a sense of urgency by adding a time frame to it. एक टाइम फ्रेम ऐड किया गया इसके अंदर, 10 साल का टाइम फ्रेम, और ये कहा गया कि ये आज़ादी के बाद 10 साल के अंदर हम इसके जो इसका जो इंटेंट है, इस आर्टिकल का इंटेंट है, उसको हम अचीव कर लेंगे। हम सारे लोग जो यहाँ पर बैठे हुए हैं, सभी बीएड एमएड और एजुकेशन से जुड़े हुए ज़्यादातर लोग मुझे दिख रहे हैं अभी तक जितने लोग आए हैं, हम सभी जानते हैं कि आर्टिकल 45 का फेट क्या था, भाग्य क्या था, हमारा आर्टिकल 45 का हश्र क्या हुआ। 1950 में हमारा संविधान एक्सेप्ट किया गया और उसके बाद 1960 तक इसको अचीव कर लेना था, अगर हम उन शब्दों की मंशा से जाएं तो। 1960, 1970, 1980, 1990, यानी 4 दशक बीत गए एंड नन ऑफ द इंडियन स्टेट कुड अचीव द इंटेंट ऑफ आर्टिकल 45, नन ऑफ द इंडियन स्टेट। इसके बाद भी बहुत सारी चीज़ें हैं, ये जेपी यूनिकृष्णन वर्सेज स्टेट ऑफ आंध्र प्रदेश का जो केस हुआ, उसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट का जो स्टेटमेंट आया, और 1993 में ये भी मजे की बात है कि डिलीशन ऑफ क्लॉज 23 जो हमने 1948-49 में किया था, डिलीशन ऑफ क्लॉज 23 भी जो हमने 1948-49 में किया था, वही चीज 1993 में सुप्रीम कोर्ट के इंटरवेंशन के बाद 2009 में हमको राइट टू एजुकेशन के फॉर्म में मिलती है। एक आर्टिकल पढ़ा था मैंने प्रोफेसर अनिल सदगोपाल का, और मुझे लगता है कि जितने लोग मुझे सुन रहे हैं उन सबको ये आर्टिकल पढ़ना चाहिए, और मैं अपनी क्लास में इस आर्टिकल को अक्सर कहता हूं पढ़ने के लिए, आखिर बस क्यों गिरी, आखिर बस क्यों गिरी। आप में से बहुत सारे लोगों को याद होगा, दिल्ली में एक बार स्कूल की बस थी जो बच्चों को लेके स्कूल जा रही थी और यमुना के ब्रिज पर वो यमुना नदी में गिर गई और दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से बहुत सारे बच्चों से मारे गए थे। उस पर अनिल सदगोपाल जी का एक लेख है, आखिर बस क्यों गिरी। मुझे लगता है कि ये जो लेख है ये अपने आप में जो पॉलिसी लैप्सेस हैं, जो गलतियां हैं, जो भूल हुई हैं हमसे आज़ाद भारत में, उनका बहुत अच्छा वर्णन करता है। एक भूल जो उसमें से मुझे याद आ रही है, जो जो जिसकी वजह से उन्होंने वो आर्टिकल लिखा था, और जो इस टाइटल का जो इस लेख का जो टाइटल है, एजुकेशन कैन बी इफेक्टिव। आनंद जी मैं आपके क्वेश्चन को लेता हूँ अभी, आखिर बस क्यों गिरी, तो उनका जो जो सवाल था इसके ऊपर वो यह था कि अगर कॉमन स्कूल सिस्टम विच वॉज रिकमेंडेड बाई कोठारी कमीशन, विच वॉज इंडोज्ड बाई 1968 पॉलिसी, विच वॉज इंडोज्ड अगेन बाई 1986 पॉलिसी, वी कुड नॉट इम्प्लीमेंट, वी कुड नॉट हैव दैट काइंड ऑफ सिस्टम, कॉमन स्कूल सिस्टम। सारा यूरोपियन जो मॉडल है, ज़्यादातर यूरोपियन मॉडल देशों में जो उनका जो एलिमेंट्री एजुकेशन है, प्राइमरी एजुकेशन है, उसकी जो सफलता है वो कॉमन स्कूल सिस्टम के मॉडल से उन्होंने पाई, लेकिन हम कॉमन स्कूल सिस्टम के मॉडल को इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए। तो अनिल सदगोपाल जी का कहना था आखिर बस क्यों गिरी में कि अगर कॉमन स्कूल सिस्टम का जो मॉडल है वो इम्प्लीमेंट हो गया होता तो शायद ये बस नहीं गिरती, शायद जो ये तमाम तरह के लेयर भारतीय, हम अनफॉर्चुनेटली हम जब शिक्षा व्यवस्था में या भारतीय व्यवस्था में देखते हैं तो बहुत सारी परतें हैं जो बटी हुई हैं, बहुत सारे लेयर्स में बटी हुई जो हमारी सामाजिक ताना बाना है हमारा, उस ताने बाने में एजुकेशन ने आकर के एक और जोड़ दिया, कॉमन स्कूल सिस्टम की बजाय वो नवोदय विद्यालय और तमाम तरह के अलग अलग तरह के संगठनात्मक विद्यालय लेकर के आ गए। एक और समस्या है, एक और इशू है जो मुझे बहुत चिंतित करता है अक्सर, और ये इसलिए चिंतित करता है कि आज़ादी के पहले की मैं बात नहीं कर रहा, मैं आज़ादी के बाद से बात कर रहा हूँ। आज़ादी के बाद से यानी 1947 से लेकर आज तक हम इस समस्या से जूझ रहे हैं। क्या समस्या है वो? ब्रेन ड्रेन।
मैं सिर्फ एक एग्जाम्पल यहाँ पर आपके सामने कोट करना चाहूँगा, और मैं चाहूँगा ये जितने शोधार्थी मुझे सुन रहे हैं, जितने शिक्षा में शोध करने वाले लोग या शोध में इंटर करने वाले लोग या शोध में बस आने वाले लोग जो मास्टर्स में हैं, बैचलर्स में हैं, वो इस बात पर जरूर चिंतन मनन करें। एक एग्जाम्पल सिर्फ मैं ले रहा हूँ 2016 में मालविका जोशी का। आज आप इस लेक्चर के बाद गूगल करके मालविका जोशी की पूरी स्टोरी पढ़ लीजिएगा। मैं पूरी स्टोरी पर नहीं जा रहा, बस इतनी बात कहना चाहूँगा कि मालविका जोशी एक अनस्कूल्ड लड़की है जो जिसके पास 10th और 12th का मार्कशीट सर्टिफिकेट नहीं है। वो दिल्ली आईआईटी में एडमिशन लेने के लिए जाती है, आईआईटी उसको रिजेक्ट कर देता है और फिर एमआईटी जाती है और एमआईटी में उसका एडमिशन हो जाता है। मैं यहाँ कहना नहीं चाहूँगा कि एमआईटी और आईआईटी में कोई तुलना नहीं करना चाहता, बट लेकिन एमआईटी का हम सभी लोग इसका स्टेटस, उसका जो रुतबा है वो जानते हैं। जब हमारी आईआईटी उस लड़की को रिजेक्ट कर रही थी, उसने ये देखा कि उसके पास क्लास 10th और क्लास 12th का सर्टिफिकेट नहीं है, लेकिन उसने ये नहीं देखा कि उस बच्ची के पास कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में 3 ओलंपियाड सर्टिफिकेट हैं। ब्रेन ड्रेन, हमने ब्रेन ड्रेन किया, लड़की चली गई अमेरिका, एमआईटी चली गई, वहां पढ़ेगी, बहुत कुछ हुआ तो अच्छा काम करेगी, तो वहां उसको उसका क्या बोलते हैं, उसको ग्रीन कार्ड वगैरह, ग्रीन वीजा क्या होता है वो मिल जाएगा उसको। सॉफ्टवेयर बनाएगी वो हमारे लिए, हम खरीदेंगे उससे। बहुत सारी आनंद जी, मैं आपके आप बहुत अच्छे अच्छे इश्यूज रेज कर रहे हैं, मैं देखता हूँ इसमें। बिल्कुल सही कह रहे हैं, डिस्पेरिटीज, बहुत सारी तरह की डिस्पेरिटीज जो हैं वो बहुत एक अलग तरह का इशू है। मैं कोशिश करूंगा कि इस वाले आस्पेक्ट को मैं टेकअप करूँ। तो ब्रेन ड्रेन एक ऐसा इशू है जो 1947 से लेकर 2020 तक हम आ गए हैं, इस इशू को हम एड्रेस नहीं कर पा रहे। मैं व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में के जो कंटेंट है, उस कंटेंट के बेसिस पर भारत और चाइना के बीच में कंपेयर नहीं करना चाहता। मैं किसी भी तरह से चाइना से भारत को कंपेयर नहीं करना चाहता, लेकिन मैं आज आपके साथ सी एन आर राव, प्रोफेसर सी एन आर राव, जो कि भारत रत्न है, और मुझे लगता है कि दुनिया में ऐसा कोई पुरस्कार नहीं होगा जो इनको ना मिला हो, उनके कुछ चिंतन को, उनकी चिंता को मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। सेना राव जी कहते हैं कि वो उन्होंने अपना वो एक अच्छी बात यह है कि वो बीएचयू के ही स्टूडेंट रहे हैं, बीएचयू उनका अल्मा मेटर रहा है। सेना राव जी कहते हैं कि जब मैं यहां से विदेश गया डॉक्टरेट करने, और जब लौट के आया तो देखा कि हमारी हालत बहुत खराब है। उन्होंने कहा, उनके शब्द थे, इवन माई अल्मा मैटर विच इज बीएचयू इज इन वर्स्ट शेप सो फार एज केमिस्ट्री एंड फिजिक्स एंड साइंस लेबोरेटरीज आर कंसर्न। यू कैन नॉट डू गुड रिसर्च इन सच काइंड ऑफ बिल्डिंग्स, यू हैव टू हैव सच काइंड ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर टू डू गुड रिसर्च। फिर वो कहते हैं, व्हेन आई सॉ आईआईटी इट वाज हैविंग गुड फैसिलिटीज, आईआईटी में बहुत अच्छी फैसिलिटीज, आईआईटी कानपुर ने बेसिकली, उन्होंने कहा आईआईटी कानपुर में बहुत अच्छी फैसिलिटीज हैं, बट ऑल द फैसिलिटीज आर सेंट्रलाइज्ड। सेना राव जी कहते हैं कि आईआईटी जो कि हमारे यहाँ इंडिया का प्रीमियर ऑर्गेनाइजेशन है, बहुत अच्छी फैसिलिटीज हैं, लेकिन वो सारी जो फैसिलिटीज हैं वो सेंट्रलाइज्ड हैं, एंड अंडर सेंट्रलाइज कंडीशन यू कैन नॉट डू गुड रिसर्च। फॉर डूइंग गुड रिसर्च यू नीड टू हैव योर ओन पर्सनल लेबोरेटरी। सेना राव जी कहते हैं कि वो उनके कुछ दोस्त हैं और बहुत अच्छे प्रोफेसर हैं भारत के, उनकी सेकेंड लेबोरेटरी इज इन चाइना। एक और वो एग्जांपल देते हैं, मैं इसमें जर्नल का नाम भूल गया हूँ, कोई बहुत ही रेप्यूटेड जर्नल है, उसमें पब्लिकेशन के लिए एक समय था जब वो मेंबर थे एडिटोरियल बोर्ड के, 532 आर्टिकल चाइना से आते हैं और 100 के आसपास आर्टिकल भारत से जाते हैं, जिसमें अनकंपेरेबल स्टेटिस्टिक्स है ये। इसी के साथ साथ आगे सीएन राव जी आगे कहते हैं कि वो एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, वो एक एग्जाम्पल लेकर के कह रहे हैं कि वो चानचुंग यूनिवर्सिटी ऑफ चाइना में डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स, अकेला एक डिपार्टमेंट की बात वो कर रहे हैं, डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स में 250 प्रोफेसर हैं, हमारी पूरी यूनिवर्सिटी में 250 नहीं होंगे। तो मैं यहां पर भारत और चाइना की कोई तुलना नहीं करना चाहता, लेकिन ये जो सिचुएशन है, ये सेना राव जी का एक लेक्चर से मैंने देखी थी, ये सेना राव जी का एक लेक्चर था, उसमें मैंने देखा था, तब से मुझे
ये चीज सोचने पर मजबूर करती है। हम आंखें बंद कर लें और हमें ये लगे कि हमें खतरा नहीं है, तो हमारा चॉइस है, हमारा विकल्प है। एक और बात मुझे इसी कड़ी में याद आ रही है, टाइम्स ऑफ इंडिया का फ्रंट पेज न्यूज़ था, जिस फ्रंट पेज न्यूज़ में, टाइम्स ऑफ इंडिया में का न्यूज़ था, जिसमें फीस का कंपैरिजन किया गया था, जिसमें सिंपल, चंदन जी बहुत अच्छा इशू, चंचला चंचला बहुत अच्छा इशू है आपका, बात करता हूँ इसके ऊपर। तो फीस का कंपैरिजन था, वो सिंपल बीए की डिग्री जो आपको किसी भी अच्छी यूनिवर्सिटी में, भारत की अच्छी यूनिवर्सिटी में 9 से 10 हज़ार, मैक्सिमम 10-12 हज़ार, 15 हज़ार, आज की सेंट्रल यूनिवर्सिटी में ला लो 20 हज़ार रुपये तक मिल जाएगी, वही सिंपल बीए की डिग्री आपको, जो मैं नाम नहीं लेना चाहता, जो तमाम तरह की रिप्यूटेड प्राइवेट यूनिवर्सिटी, वहाँ पर आपको 30 लाख से लेकर के 50 लाख के बीच पे करना पड़ेगा। सीएनआर राव जी कहते हैं इस वाले पूरे मुद्दे पर, सीएनआर राव जी कहते हैं, विद ड्यू रिस्पेक्ट टू अवर फ्रेंड हूसोएवर इज, दैट एजुकेशन इज नॉट ए कमोडिटी, इट शुड नॉट बी सोल्ड फॉर प्राइस, आई होप इट विल नॉट हैपन, द रीजन वी आर इन दैट पोजिशन दैट वी आर सो वीक इन यूनिवर्सिटी एजुकेशन। सीएनआर राव जी कहते हैं, हाउ कम द सेम पीपल who are investing in Indian condition, who are investing in India, who are investing in higher education of India, how come the same people are not going to China and investing in China? China is becoming very strong. China is not going to compromise with the standards. ये सारे लोग जो हमारे यहाँ कैंपस खोलना चाह रहे हैं प्राइवेट यूनिवर्सिटी के, वो चाइना में जाके क्यों नहीं खोलते? चाइना ने, मैं जो अभी अपनी ऊपर अपनी चिंता व्यक्त कर रहा था ब्रेन ड्रेन की, तो दो तरह के कॉन्सेप्ट हैं, हमने बहुत पहले से इसको सुना है, ब्रेन ड्रेन, ब्रेन गेन। तो हमने 1947 से लेकर आज तक ब्रेन ड्रेन किया है, ब्रेन गेन के, हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों का मेरे साथ मतांतर भी हो, लेकिन ब्रेन गेन के बहुत सारे एग्जाम्पल्स मेरे पास नहीं है, जबकि ब्रेन ड्रेन के बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। ब्रेन ड्रेन को रोकने में शिक्षाविदों की बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका हो सकती है सुरेश जी, ये मुद्दे मैं उठा रहा हूं, मैंने पहले ही कहा कि मेरे पास ये जितने सारे मुद्दे मैं उठा रहा हूं, इसका अगर आप मुझसे पूछो कि भैया आपके पास प्लान क्या है, तो मेरे पास कोई प्लान डायरेक्ट रेडीमेड प्लान नहीं है, चिंता करनी है, सोचना है हमको, रिसर्च करनी है इसके ऊपर। कुछ महीने पहले मैं कोयम्बटूर जा रहा था, रास्ते में मुंबई एयरपोर्ट पर मेरा ट्रांजिट था, मुंबई एयरपोर्ट पर अगर कोई गुजरता है आप में से, तो जो उनका डोमेस्टिक टर्मिनल है, उस डोमेस्टिक टर्मिनल के वेटिंग लाउंज में एक बहुत बड़ा होर्डिंग टंगा हुआ है, बहुत बड़ा होर्डिंग, उस होर्डिंग में लिखा हुआ है 100-year-old यूनिवर्सिटी मे नॉट प्रिपेयर यू फॉर द नेक्स्ट 10, वी डू। मैं, इट्स अ क्लियर स्लैप ऑन अवर फेस, इट्स अ क्लियर स्लैप ऑन द फेस ऑफ रिप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशंस लाइक शांति निकेतन, लाइक BHU, लाइक JNU, लाइक AMU, लाइक इलाहाबाद, लाइक लखनऊ। उनकी हिम्मत कैसे हुई ऐसा एडवर्टाइजमेंट लिखने की? कहीं ना कहीं गलती हमारी है। बेनेट यूनिवर्सिटी, मैं आपको बता देता हूं, आज आप इसको गूगल कर लीजिएगा, बेनेट यूनिवर्सिटी टाइम्स ऑफ इंडिया ग्रुप की यूनिवर्सिटी है, इस यूनिवर्सिटी का एडवर्टीजमेंट का इनका लोगो देखिए, उनका लोगो ही बड़ा चिंताजनक है, जो कम से कम पब्लिक फंडेड इंस्टीट्यूशंस में काम कर रहे हैं उनको इस कंटेंट के ऊपर सोचना चाहिए, जागना चाहिए। 100-year-old यूनिवर्सिटी मे नॉट प्रिपेयर यू फॉर द नेक्स्ट 10, 100 साल पुरानी यूनिवर्सिटी आपको आने वाले 10 साल के लिए प्रिपेयर नहीं कर पाएगी, हम करते हैं, इसलिए आप हमारे यहाँ आके एडमिशन लीजिए, मैं उनको गलत भी नहीं कह सकता। हम सबको पता है हमारे आजाद भारत में जो शिक्षा नीति है और शिक्षा नीति की जो यात्रा, शिक्षा नीति निर्माण की जो यात्रा है, उस यात्रा में, उस यात्रा का जो वृत्तांत है, उस वृत्तांत से आप बहुत कुछ परिचित हैं, फिर भी मैं 2-3 जो हाइलाइट्स हैं वो आपके साथ डिस्कशन करना चाहूंगा। विनोबा भावे जी, मैं कुछ दिन पहले
की यात्रा हुई थी, वर्धा में विनोबा जी का आश्रम में गया था मैं। सर दो स्टूडेंट्स हु वांट टू स्टडी द बेनिफिट्स ऑफ मास एंड सोसाइटी सम टाइम टेक प्राइवेट प्रॉपर सोसाइटी टू लैक ऑफ रिसोर्स एंड मनी। अनिका अनिका बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसर्न है, बहुत ही अच्छा कंसर्न आपने उठाया ये। तो विनोबा जी के आश्रम में गया था मैं, वहां पर उनके आश्रम में एक तमाम तरह के देखते देखते मुझे एक जगह एक कागज मिला, उस एक पंपलेट मिला। उस पंपलेट पे मैं देख रहा था, उस पे लिखा हुआ था कि विनोबा जी ने कहा था, मैं इस समय उसका ईयर भूल गया हूँ, कि आजाद भारत में जब जैसे ही भारत आजाद हुआ तो वो ये कहते हैं, उनका उनकी जो भावना थी वो ये थी, जिस भावना से मैं आपको जो संदेश देना चाहता हूँ वो ये है कि शिक्षा नीति के निर्माण में हमने जो पैरालिसिस रहा है, हमारा जो स्लोनेस रही है, हमारी जो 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 लेथार्जिक एक एटीट्यूड रहा है, उसको शो करने के लिए विनोबा जी का स्टेटमेंट ले रहा हूँ। तो विनोबा जी ने कहा, यदि मैं आजाद भारत में शिक्षा नीति या शिक्षा की दिशा दशा को निर्मित करने का जिम्मेदार रहा होता, यदि मैं उस समय होता, तो मैं ये कहता कि मैं सारे देश के बच्चों को कहता आजाद भारत में कि जाओ बच्चों तुम्हारी 3 महीने की छुट्टी, और फिर मैं समाज के उस चिंतक वर्ग को लेके बैठता, और उस चिंतक वर्ग 3 महीने हम लोग चिंतन मनन करते, और इस चिंतन मनन के परिणाम स्वरूप एक भारत के लिए मौलिक शिक्षा नीति लेकर के आते, जो कि भारत भारत के परिदृश्य भारत के संदर्भों के लिए सर्वथा उचित होती। मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे मेरे स्टूडेंट जुड़ गए हैं, जिनको जिनका एक तरह का, मैं हमेशा अपनी बात एक कहा करता था कि मैं किसी भी तरह के कमीशन की रिपोर्ट की क्वालिटी या उसके ऊपर उंगली उठाने या प्रश्न चिन्ह लगाने के लिए मैं सक्षम हुई नहीं, ना मैं किसी कमीशन के रिपोर्ट को यहाँ क्वेश्चन करने आया बैठा हूँ। मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ कि आजाद भारत में हमने टूटी फूटी पहली पॉलिसी बनाने में 21 साल लगाए। बहाने कुछ भी हो सकते हैं, आर्ग्यूमेंट कुछ भी हो सकते हैं। 21 साल, 1968 में जाके हमारी पहली पॉलिसी 21 साल के बाद बनी। हमको आपको मालूम है उस पॉलिसी का फेट क्या था, आधी अधूरी पॉलिसी थी वो। 1986 में दूसरी पॉलिसी आई, आते ही जैसे कि हमारी आदत है आते ही पॉलिसी रिवीजन में चली गई। फाइनली 1992 में पॉलिसी और उसका प्रोग्राम ऑफ एक्शन आया, यानी आजाद भारत में हमने 45 साल लगा दिए, और 45 साल बाद ही लेकर के क्या आए हम, कुछ इंडिजिनस कुछ मौलिक नहीं। बटी हुई बहुत सारी भारतीय संरचना में हमने बटाव के कुछ और बिंदु जोड़ दिए, सोचना है हमको इसके ऊपर। फिर मैं यहां पर एक बार सीएनआर राव जी को बीच में लेकर के आऊंगा। उसमें उन्होंने कहा था कि जब 1986 की शिक्षा नीति बन रही थी, उस शिक्षा नीति में पीवी नरसिम्हा राव जी भी थे, और वो जो लोग थे उस शिक्षा नीति में, उसमें उन लोगों का ये मत था कि जीडीपी का मिनिमम 6% एजुकेशन के ऊपर इन्वेस्ट किया जाना चाहिए। नरसिम्हा राव जी भी इसके बहुत ही स्ट्रांग समर्थक थे, कम से कम 6% जीडीपी का इन्वेस्ट किया जाए। सेम नरसिम्हा राव जी जब प्राइम मिनिस्टर बने अपने इस समर्थन को भूल गए। यही नहीं, 1990 में, 1990 के आसपास हमने वर्ल्ड बैंक को एंट्री दे दी। यहां पर मैं फिर ऐसे अनिल सदगोपाल जी को याद करना चाहूंगा। अनिल सदगोपाल जी कहते हैं, हमने वर्ल्ड बैंक को जो एंट्री दी वो किस लिए दी। ये बातें जो हैं हमारे विद्यार्थियों को, हमारे शोधार्थियों को पढ़नी है, देखनी है, समझनी है, इनके इम्प्लीकेशन समझने हैं। तो वर्ल्ड बैंक को जो हमने एंट्री दी, वर्ल्ड बैंक को एंट्री क्यों दी। वर्ल्ड बैंक को जो एंट्री दी हमने, वो 100 रुपए में 99 रुपए भारत की सरकार खर्च कर रही थी। 1 रुपए का लोन लिया हमने वर्ल्ड बैंक से, और वर्ल्ड बैंक की शर्तों को मान लिया हमने। परिणाम क्या हुआ, आप में से मुझसे बहुत सारे लोग सहमत भी होंगे और कुछ लोगों का मतमतांतर भी होगा कि 1990 तक अगर आप भारतीय परिदृश्य देखो तो सरकारी शिक्षा व्यवस्था इतनी बुरी नहीं है।
1990 के बाद अचानक से सरकारी प्राइमरी स्कूल हो, सेकेंडरी स्कूल हो, इन दोनों में परिवर्तन आना शुरू होता है। आज हालात क्या हो रहे हैं? आज हालात ऐसे हो रहे हैं जिसमें स्कूलों को बंद किया जा रहा है, स्कूलों को मर्ज किया जा रहा है, नंबर ऑफ पॉपुलेशन बढ़ रही है, नंबर ऑफ गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन स्कूल्स जो है वो रिड्यूस की हो रहे हैं। तो ये सारे इश्यूज हैं जो हमें समझने की कोशिश करनी है। इन्हीं कोशिशों को मैं आपके साथ, चूंकि मुझे, मैं ये जो सोमू सिंह जी की मुहिम इसमें देख रहा था, इन्होंने बहुत अच्छी तरह से इसको ऑर्गेनाइज किया है। पहला लेक्चर कौशल जी का था, उसको मैं बाद में सुन पाया किसी कारण से, बहुत ही अच्छा लेक्चर था उनका। रिसर्च के ऊपर अपने ज्ञानेंद्र तिवारी जी का भी लेक्चर बहुत ही अच्छा लेक्चर था, मिक्स मेथड रिसर्च के ऊपर। मेरा ख्याल है आने वाले टाइम पर डॉक्टर शिरीष पाल जी बात करने जा रहे हैं चरों के ऊपर। तो बहुत सारे इश्यूज आ रहे हैं जो मुझे लगता है रिसर्च से रिलेटेड हैं, क्योंकि बहुत सारे इश्यूज रिसर्च से रिलेटेड यहाँ पर बात हो रही है। इसलिए मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा, थोड़ा सा ये रिसर्च का, स्टेट ऑफ रिसर्च का भी इशू लेना चाहूँगा। और ये इशू को मैं टेलीग्राफ, द टेलीग्राफ एक न्यूज़पेपर है जो अच्छा रिप्यूटेड पेपर है, प्रभात जी अच्छा कंसर्न है आपका, बात करते हैं इस पर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू आप उठा रहे हैं, इसको सही शब्दों में व्यक्त करना बहुत जरूरी है। टाइम्स ऑफ इंडिया का एक हेडिंग मुझे याद आ रहा है, सॉरी, द टेलीग्राफ का एक हेडिंग मुझे याद आ रहा है। टेलीग्राफ का एक हेडिंग था जिसमें जो उसका कैप्शन था, कैप्शन वॉज टाइगर इन ग्रेजुएट, रैट इन रिसर्च। टाइगर इन ग्रेजुएट, रैट इन रिसर्च। हमारे रिसर्च की हालत बहुत खराब है। मुझे लगता है कि अब वो समय आ गया है जब हम सबको रिसर्च पर, रिसर्च में इश्यू बेस्ड रिसर्च की ओर ध्यान देना चाहिए। हाइपोथेसिस, मैं आई एम ए मैन ऑफ स्टैटिस्टिक्स, मैं स्टैटिस्टिक्स मेरा विशेष विषय रहा है। इसके बाद भी मैं ये कहता हूँ कि हाइपोथेसिस टेस्टिंग बहुत हो चुकी, मुझे आपत्ति नहीं है, करिए, लेकिन सिग्निफिकेंट इशू हो, उस इशू को समझने की जो बात हो, उस इशू के गहराई में जाने की समझ हो, तब आप जाइए उस पर करिए। तो स्टेट ऑफ रिसर्च के ऊपर हमको ध्यान देना है। आने वाले जो भी छात्र आज जुड़ रहे हैं, जो भी छात्र एमएड में हैं, जो भी छात्र पीएचडी के लिए जा रहे हैं, इनसे मेरा यही निवेदन होगा, इनसे यही गुजारिश होगी कि आप जो अपने डिजर्टेशन के लिए या अपने शोध ग्रंथ के लिए जो भी मुद्दा लें, वो बहुत सोच समझ के, बहुत चुन के लें। जो और अक्सर एक बात कहा करता हूँ मैं कि जो रिव्यू है लिटरेचर का, रिव्यू हमको तीन बातें बताता है, कंसिस्टेंसी, इनकंसिस्टेंसी और गैप। तो कोशिश हमारी ये हो कि हम कंसिस्टेंसी में ना जाएं, हम इनकंसिस्टेंसी में ना जाएं, हम गैप ढूंढें। मेहनत का काम है ये, इतना आसान काम नहीं है। मुझे पता नहीं इस फोरम पर कहना चाहिए नहीं कहना चाहिए, लेकिन पिछले कुछ दिनों से मेरे मन में इन्हीं सब चीज़ों को लेकर आइडिया चल रहा था। मैंने 100 PhD स्टूडेंट का एक सैंपल लिया, 100 PhD स्टूडेंट को आइडेंटिफाई किया, उनसे बात की। अभी जो मेरे पास, मेरी जो समझ बनी है, उसमें से 78 रिसर्च स्कॉलर्स को अपने टाइटल का, अपने टाइटल जो उन्होंने शोध ग्रंथ अपना लिखा है, शोध ग्रंथ पर जिस पर काम कर रहे हैं वो, उस टाइटल में वेरिएबल्स या होलिस्टिक, अगर क्वांटिटेटिव कर रहे थे तो वेरिएबल्स, क्वालिटेटिव कर रहे थे तो होलिस्टिक सिचुएशन पर उनकी क्लियर अंडरस्टैंडिंग नहीं थी। और तो और, मैं यूनिवर्सिटी का नाम नहीं लूंगा, मेरे पास एक थीसिस चेक होने के लिए आई जो क्वालिटेटिव रिसर्च के ऊपर बेस्ड थी, उस रिसर्च, क्वालिटेटिव रिसर्च में डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल मेंशन किए गए थे। तो मेरा ये कहना है कि हम वॉट एवर रिसर्च वी आर डूइंग, वॉट एवर रिसर्च वी आर ऑप्टिंग, वी नीड टू अंडरस्टैंड ईच एंड एवरीथिंग, वी नीड टू रिफ्लेक्ट। रिसर्च इतना आसान काम नहीं है कि आप बस, खास करके मुझे हैरानी तब होती जब मेरे पास फोन आता है कि मुझे पीएचडी किस इशू पर करूं, मेरे पीएचडी का टाइटल क्या हो, मेरे डिजर्टेशन का टाइटल क्या हो। तो ये एक इशू है जिस पर मैं आपका ध्यान लाना चाहूँगा। एक और बात है, जो समय बहुत कम है तो मैं इसको थोड़ा जल्दी से लूँगा। 1990 से लेकर के 2010,
ये 20 साल का जो पीरियड है, इस 20 साल के पीरियड को हमें ध्यान से एनालाइज करना है। कुछ एक ग्लिम्सेस मैं आपको दे रहा हूं। 1990 में ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट हर साल आती है, यूएनडीपी की ये रिपोर्ट है, ये हर साल आती है। 1990 में जब ये रिपोर्ट आई, इस रिपोर्ट में एक नया कॉन्सेप्ट आया, जिस रिपोर्ट में उन्होंने कहा सुधींद्रु बहुत अच्छा इशू है, लेकिन मुझे लगता है आज शायद ये एक सेपरेट इशू है जिसके ऊपर हम एक सेपरेट बात कर सकते हैं। आप यू कैन प्लान इट एक सेपरेट सेशन ऑन दिस इशू। यूएनडीपी की जो रिपोर्ट है हर साल आती है, 1990 की रिपोर्ट विशेष है क्योंकि इस रिपोर्ट में ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स का एक कॉन्सेप्ट आया जिसमें कहा गया कि हर द डेवलपमेंट ऑफ एनी नेशन विल बी मेजर्ड ऑन द बेसिस ऑफ एचडीआई, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, जिसमें तीन मोटी मोटी बातें कही गई। हेल्थ वॉज वन, परचेजिंग कैपेसिटी ऑफ द सिटीजन्स वॉज सेकेंड, और तीसरा था एजुकेशन। एजुकेशन में इनिशियली उसमें रखा गया था GER, ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो। यूएनडीपी का ये इस रिपोर्ट में ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो, इसका मतलब ये है कि अगर आपको डेवलप्ड नेशन की लिस्ट में ऊपर उठना है तो आपको हेल्थ पर काम करना है, आपको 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 परचेजिंग कैपेसिटी पर काम करना है। मैं इन दोनों की बात नहीं कर रहा, एजुकेशन में GER हमको बढ़ाना है। 1990 से अगर आप देखो तो मैसिव क्वांटिफिकेशन शुरू हो जाता है। और यही बात मैंने शुरुआत करी करी थी जब मैं आपको मुदालियर कमीशन की उस पैराग्राफ को कोट कर रहा था जो 1952 में लिखा गया है। एनी डेमोक्रेसी विच कैन थिंक कन्फ्यूजली कैन नाइदर मेक प्रोग्रेस नॉर इवन मेंटेन इट सेल्फ बिकॉज इट विल ऑलवेज बी एट रिस्क ऑफ बींग मिसलेड बाई डेमोगॉग्स। 1952 की रिपोर्ट मुझे आज भी इसीलिए इंपॉर्टेंट नजर आती है। तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो, जिसमें पहले इनरोलमेंट पर ध्यान दिया गया, इनरोलमेंट के बाद फिर शायद मुझे ठीक से याद नहीं लेकिन शायद 2004 की बात है, 2004 में फिर इन्होंने कहा कि इनरोलमेंट के साथ साथ स्पैन के ऊपर भी ध्यान होना चाहिए। तो ये दो वो इंटरनेशनल प्रेशर थे जिससे हमारे जो शिक्षा व्यवस्था है तमाम तरीके इसमें परिवर्तन आ रहे हैं। ये जो परिवर्तन आ रहे हैं, इन परिवर्तनों के पीछे यूएनडीपी की ये रिपोर्ट है या जो हमारा जनरल एग्रीमेंट्स ऑन ट्रेड्स एंड सर्विसेज है, एजुकेशन कमोडिटी नहीं है, बात सही है, सेनाराव जी भी कह रहे हैं, हम सब जानते हैं एजुकेशन कमोडिटी नहीं है, गेट्स के परव्यू में है क्योंकि एजुकेशन को एक सर्विस माना गया। हम एवरीबडी एवरी वन ऑफ अस नोज दैट देर वर 12 सर्विसेज आइडेंटिफाइड अंडर गेट्स, एजुकेशन बींग वन ऑफ द सर्विसेज केम अंडर द परव्यू ऑफ गेट्स। एज ए रिजल्ट आकांक्षा कह रही है जो लोग जहरत नहीं है इसमें अच्छा रिसर्च करना चाहते हैं। भाई आकांक्षा, बहुत सारी फेलोशिप्स हैं, इस पर हम लोग बात कर सकते हैं बाद में, बहुत सारी फेलोशिप्स अवेलेबल हैं। तो गेट्स एजुकेशन बीइंग वन ऑफ द सर्विसेज केम अंडर द परव्यू ऑफ गेट्स, एज ए रिजल्ट लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन एंटर्ड इन टू द फील्ड ऑफ एजुकेशन। तो मूल सत्व तो क्या है एजुकेशन का, अब यहाँ पर लिगेसी की बात नहीं करना चाहता बहुत ज़्यादा। हम सब जानते हैं वसुधैव कुटुम्बकम विद्या ददाति विनयम, इस तरह की बहुत सारी हमारी लिगेसी रही है, बहुत स्ट्रांग लिगेसी रही है। बहुत अफसोस होता है मुझे देख करके जब ब्रुटलैंड कमीशन आता है, और ब्रुटलैंड कमीशन एजुकेशन फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ब्रुटलैंड कमीशन आने से पहले हमारा जो वेद वेदांत पुराण और उपनिषद तमाम तरह का अथाह रिसोर्स भरा पड़ा है, हमको एजुकेशन फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट समझ में नहीं आता। हमको एजुकेशन फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट कब समझ में आता है, जब ब्रटलैंड कमीशन आकर के कहता है। ज्ञान सिंह बहुत अच्छी बात आप कह रहे हैं, बहुत अच्छी बात कह रहे हैं कि पॉलिसीज आर गुड, इम्प्लीमेंटेशन इज क्वेश्चनेबल, इम्प्लीमेंटेशन पार्ट इज क्वेश्चनेबल। सो ब्रुटलैंड कमीशन इज टीचिंग अस ESD। ब्रुटलैंड कमीशन आया उसके बाद अगर आप देखो तो टॉप टू बॉटम इंक्लूडिंग फ्रॉम प्राइमरी एजुकेशन टू हायर एजुकेशन वी आर रनिंग बिहाइंड एजुकेशन फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट, एजुकेशन फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट, लाइक वी वर टीचिंग वैल्यूज। सो ब्रुटलैंड कमीशन आने के बाद हमारे प्राइमरी एजुकेशन से लेकर यूनिवर्सिटी एजुकेशन तक हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट पढ़ाने लगे। ये बात हमको तो कहीं ना कहीं हमको हमारी जो लिगेसी रही है
रिच लिगेसी, मैं जो टर्बुलेंट लिगेसी इसकी बात नहीं कर रहा, मैं रिच लिगेसी, रियल लिगेसी रही है, बिना किसी भेदभाव के, बिना किसी दुर्भावना के, बिना किसी बटाव के, उस लिगेसी के पर हमको लौट करके आना होगा। अगर हम मॉडर्न परिप्रेक्ष्य में बात करें, आजकल हम टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट की बात करें, तो हम टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट की भाषा में अगर बात करें, तो टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट में प्रोफेसर मार्वन मुखोपाध्याय जी रेकमेंड करते हैं टैक्सोनॉमी ऑफ एजुकेटेडनेस। तो अगर हम थोड़ा प्रभावित रहें पश्चिमी उससे, तो हम इस टैक्सोनॉमी ऑफ एजुकेटेडनेस को ही अगर हम एडॉप्ट कर पाएँ, एग्जीक्यूट कर पाएँ, इम्प्लीमेंट कर पाएँ इन ट्रू सेंस, तो क्या है टैक्सोनॉमी ऑफ एजुकेटेडनेस? वो कहता है इन्फॉर्म्ड, कल्चर्ड, इमेंसिपेटेड एंड सेल्फ रियलाइज्ड। इसका एक्सप्लेनेशन आपको टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट की जो किताब है प्रोफेसर मर्वण मुखोपाध्याय की, उसमें बहुत डिटेल्ड इसका एलेबोरेशन मिल जाएगा, आप वहाँ देख लीजिएगा। इन्फॉर्म्ड, कल्चर्ड, इमेंसिपेटेड, सेल्फ रियलाइज्ड। यहाँ सेल्फ रियलाइज्ड वो हमारा ईश्वर से साक्षात्कार वाला सेल्फ रियलाइज्ड नहीं है, यहाँ पर सेल्फ रियलाइज्ड का मतलब है व्हाट एवर अ मैन कैन बी मस्ट बी, व्हाट एवर अ मैन कैन बी मस्ट बी, जो कुछ भी एक मनुष्य कर सकता है उसको वो करना चाहिए। ये हम अगर अचीव कर पाएँ अपने एजुकेशन सिस्टम में करवा पाएँ, तो शायद ही हमारे लिए एक बहुत बड़ी एक उपलब्धि होगी। लॉकडाउन पीरियड में, ये जो कोविड का जो लॉकडाउन पीरियड था, इसमें मैंने कुछ किताबें, मुझे पढ़ने का मौका मिला, अभी मैंने एक किताब पढ़ी, मुझे लगता है कि इसमें से वो लोग जो अपने आप को यंग समझते हैं उन सबको ये किताब पढ़नी चाहिए। नरेंद्र कोहली का उपन्यास है बेसिकली, न भूतो न भविष्यति, बहुत अच्छी एक प्रेरणा देती है, बहुत सारा एक मोटिवेशन करती है और बहुत सारी इंसाइट्स खोलती है। टाइम कम है इसलिए मैं अभी इस किताब के का जो कंटेंट है, विषय वस्तु, उसके ऊपर चर्चा नहीं कर रहा, सिर्फ आपके बता के छोड़ा हूँ। नरेंद्र कोहली का ये उपन्यास है न भूतो न भविष्यति। गौरव जी बिल्कुल, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, यही मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि ब्रुकलिन कमीशन से हमने हमको सस्टेनेबल डेवलपमेंट सिखाया है क्या? सस्टेनेबल डेवलपमेंट हम ब्रुकलिन कमीशन से सीखेंगे क्या? तो अब मुझे लगता है ये जो सारी इस तरह के जो शोध बिंदु हैं, इस तरह के जो पॉलिसी इश्यूज हैं, चाहे वो एचडीआर रिपोर्ट्स हो, चाहे वो गेट्स हो, चाहे वो ब्रुकलिन कमीशन हो, या इस तरह के वो सारे इम्प्लीकेशंस जो हमारे हायर एजुकेशन, स्कूल एजुकेशन, प्राइमरी एजुकेशन, सीनियर सेकेंडरी एजुकेशन को प्रभावित करते हैं, उनके ऊपर हमको अपने इश्यूज सोचने हैं, खोजने हैं। स्वामी विवेकानंद की एक लाइन से मैं इसको अपने कंक्लूडन का अपना कंक्लूड करना चाहूँगा। इन द वर्ड्स ऑफ स्वामी विवेकानंद, व्हाट वी वांट इज प्रोग्रेस, डेवलपमेंट, रियलाइजेशन। नो थेरी इज एवर मेड ह्यूमन बीइंग हायर। नो अमाउंट ऑफ बुक्स कैन हेल्प अस टू बिकम प्योरर। द ओनली पावर इज इन रियलाइजेशन, एंड दैट लाइज इन अवर सेल्व्स एंड कम्स फ्रॉम थिंकिंग। लेट ह्यूमन बीइंग थिंक। थैंक यू सो मच। न भूतो न भविष्य न ये नंदिनी, न भूतो न भविष्यति बाय नरेंद्र कोहली। तो मैं इस समापन रिमार्क के साथ आपसे विदा लेना चाहूँगा। आप सब स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अच्छी रिसर्च करें, अच्छा शोध करें, अच्छा लिखें, अच्छा पढ़ें। धन्यवाद। एक दो क्वेश्चन मैं देख लेता हूँ, अगर कुछ ज़्यादातर तो एक आनंद का कोई सवाल था शायद। आनंद जी बहुत सारे कमेंट्स हो गए हैं, क्या आप अपना अगर सवाल भेज दें, या तो फिर आप मुझसे बाद में बात कर लें। सोमू जी, मुझे आप निर्देशित करें क्या करें।